बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुकिंग टिप्स विद सोबिया में वेलकम। आज हम बनाएंगे बालों के लिए होम रेमेडी। एलोवेरा के अगर लीफ हम होम रेमेडी में डालेंगे ना, उससे ये होता है ये 100% प्योर होते हैं। अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो फिर आप बॉटल वाला जो है ना वो यूज़ कर सकते हैं। ये जो येलो इसका हिस्सा है ना, ये हमने उतार देना। इसको हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसकी साइड पे कांटे होते हैं, उन्हें भी बहुत ध्यान से हमने रिमूव कर देना। अच्छी तरह से हमने इसको ब्लेंडर से ब्लेंड करके इसका पेस्ट बना लेना। पेस्ट बनाने के बाद ये इस फॉर्म में आ जाएगा। इसको हमने एक बड़े बाउल में निकाल लेना है। अगर आपके बाल ज़्यादा ड्राई डैमेज है ना, तो आपने सिर्फ 2 अंडों की जर्दियाँ ऐड करनी है और 2 टेबलस्पून आपने इसके अंदर मिल्क पाउडर ऐड करना है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना। 2 से 3 अदद हमने इसमें केले ऐड कर लेने हैं। 1 टेबलस्पून हनी इसमें ऐड करना है। इसको अच्छी तरह से हमने मिक्स कर देना है और बालों में 1 घंटे के लिए अप्लाई कर लेना है और फिर वार्म वाटर से शैम्पू कर लेना है। इससे आपके बाल बहुत हेल्दी, शाइनी और स्मूथ हो जाएंगे। तो ये रेमेडी आप इस्तेमाल करें, आपको बहुत फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।